बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। SSE इलेक्ट्रॉनिक्स चैनल में खुशामदीद जी। हमारे पास जी आज एक रिमोट चेकर है। इसे रिमोट टेस्टर भी कहते हैं। ये बिल्कुल न्यू है लेकिन जो काम नहीं कर रहा। इसको आज हम देखेंगे कि क्या फॉल्ट है और इसको कैसे रिपेयर करना है जी। तो अभी हम देखते हैं जी, इसको बाहर निकाल के ये जिसकी बैटरी यहाँ पे सेल होते हैं, इसके सेल तो दोनों ही हैं इसमें, बिल्कुल ठीक है जी। तो ये रहा रिमोट, जिसका ऑन ऑफ बटन है जी। हमने इसे ऑन भी किया लेकिन जी कोई वर्क नहीं कर रहा, आपके सामने है। तो अभी इसको खोल कर देखते हैं जी क्या प्रॉब्लम है। फ़िलहाल जो कोई वर्क नहीं कर रहा, तो इसको हम जल्दी से खोल लेते हैं जी। अब फिर इसको देखते हैं जी। टेस्टर को हमने खोल लिया जी, रिमोट टेस्टर को। तो सबसे पहले तो इसके वोल्टेज चेक करेंगे कि वोल्टेज कितने हैं और आ रहे हैं कि नहीं आ रहे। पहला स्टेप तो ये होगा जी, ये जो हमारा मल्टीमीटर, इसको हम 20 वोल्ट DC पे सिलेक्ट करेंगे जी। सिलेक्ट हो गया जी 20 वोल्ट पर। अब जो इसके पॉइंट हैं जी, जहाँ पर हम वोल्टेज चेक करेंगे जी, किस पे वोल्टेज आ रहे हैं कि नहीं आ रहे। तो देखें जी, 2.58 वोल्ट इस पर यहाँ पर आ रहे हैं जी। तो इस पर भी आ रहे हैं जी। यहाँ पर भी आ रहे हैं जी, यहाँ पर भी आ रहे हैं। मतलब ये बटन हमारा ठीक है। तो वोल्टेज हमारे आ रहे हैं जी, बिल्कुल ठीक है। तो मज़ीद अब चेक कर देंगे इसको। इसका क्या फॉल्ट है। वोल्टेज इसके आ रहे हैं जी। इसको मज़ीद नीचे से खोल के देखते हैं जी। अब रिमोट चेक करके कार्ड को हमने बाहर निकाल लिया जी। इसको सप्लाई दे दी है हमने 3 वोल्ट की इधर से। तो अब मज़ीद चेक करते हैं इसको क्या फॉल्ट है। इस मीटर की मदद से हम इसके वोल्टेज चेक करेंगे कि वोल्टेज कहाँ तक आ रहे हैं और कहाँ नहीं आ रहे जी। तो ये इसका मेन पॉइंट है, इनपुट वाला वोल्टेज ओके हैं जी, इधर आ रहे हैं वोल्टेज। तो यहाँ से वोल्टेज जाएंगे जी इस स्विच में, इधर आ रहे हैं जी, आउट भी हो रहे हैं जी। इधर से हमारा स्विच ठीक है जी। तो इस LED में ग्लो करना चाहिए जी। यहाँ पर वोल्टेज आ रहे हैं जी। ये रेजिस्टेंस के थ्रू यहाँ पर वोल्टेज आएंगे जी, वो वोल्टेज तो ये जो हमारा सेंसर है जी, इसमें वोल्टेज मतलब आ रहे हैं जी सेंसर में। ये ग्राउंड है जी, ये देखें वोल्टेज आ रहे हैं। तो इसके बाद हम चेक करेंगे रिमोट से। अब इसको दबा के
कि इसके दबाने से इधर वोल्टेज अप डाउन हो रहे कि नहीं हो रहे। अगर दबाने से वोल्टेज अप डाउन होंगे ये तो ये बिल्कुल ठीक हो जाएगा। ये देखें जी, इधर फॉल्ट है इसके, इस जगह पे कोई लूजिंग है, तो हम अब ठीक करेंगे जी। फिर आपको यहाँ पर रिसोल्ड करते हैं, फिर आपको दिखाते हैं जी। अब हमको करना ये है जी कि जिसका जो कार्ड है जी आईसी लगा हुआ है इसमें, जो आईसी के जो पिन्स हैं इनको रिसोल्ड करना है, ड्राई सोल्ड हो जाते हैं जी, इनको भी करेंगे। और जो IR सेंसर लगा हुआ है इसको भी करेंगे। तो सोल्ड करने के बाद जी इंशाल्लाह हमारा जी ओके हो जाएगा जी। तो अभी हम सोल्ड करके आपको दिखाते हैं जी। इसको जी हम अब सोल्डर आते हैं जी। सोल्डर हम कर चुके हैं जी, इसको अब चेक करते हैं जी। ड्राई सोल्डर हम निकाल लिया, जिसको सोल्डर कर लिया है। अब इसको पावर दे के देखते हैं जी ये क्या बनता है जी। जो देखें जी हमारा रिमोट चक्कर बिल्कुल ओके हो चुका है जी। ये देखें जी हमारा मोटर है जी। अब इसको हम जी फिट करके देखते हैं जी। इसको फिट करते हैं जी। अब ये फिट हो गया जी। अब इसको ऑन करके देखते हैं जी। ये देखें जी हमारा मोटर स्ट्रॉन है। हमारा मोटर स्टार्ट हो गया बिल्कुल ओके। तो मज़ीद अच्छी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें जी। वीडियो अच्छी लगे लाइक और शेयर करें। और अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़ जी।